अविराम धूप के नीचे रामू, एक गरीब किसान, अपने छोटे से खेत की कठोर मिट्टी से जूझता है। उसका चेहरा थकान और निराशा का एक कैनवास है। वह रुकते हुए अपने माथे पर पसीने की बूंदों के साथ चमकता है, अपने फावड़े पर भारी झुकता है। विशाल खेत उसकी निराशाजनक उम्मीदों को बढ़ाता है। थकान और लालसा से भरी आवाज में रामू स्वर्ग से गुहार लगाता है, क्या मेरी किस्मत कभी बदलेगी? अविरत धूप के नीचे एक बंजर खेत फैला हुआ है, जिसकी फटी हुई धरती सूखे और निराशा का प्रमाण है। रामू अपनी आजीविका के मुरझाए अवशेषों के बीच पराजित खड़ा है। उसका आसन उसके आसपास के उजाड़पन को दर्शाता है। रामू की आंखों में आंसू चमकते हैं क्योंकि वह स्वर्ग से चिल्लाता है। उसकी आवाज दर्द से भरी हुई है, हे भगवान, अब मैं क्या करूं? अपने घर की धुंधली रोशनी में रामू और उसकी पत्नी भारी चुप्पी में बैठे हैं। भूख उनके पेट को कुतर रही है। रामू का चेहरा थकान और संकल्प से अंकित शांति को भंग करता है। मैं दूसरे गांव जाऊंगा और मजदूर के रूप में काम करूंगा। उसकी पत्नी की आवाज चिंता से भरी उसकी दृढ़ता का विरोध करती है, लेकिन तुम बहुत थके हुए हो।